बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। व्यूअर्स, आज की वीडियो शुरू करने तो पहले सारे यूट्यूब चैनल मलिक जमशेद व्लॉग्स को सब्सक्राइब कर छोड़ो। वाला शुरू करने पे आज की नवी वीडियो। व्यूअर्स आज तो एक निके छोर नाल मिलना तो बाद के सारे चैनल के बारे क्या अब्दुल भाई जी इता खाड़ी दे दो इधर वाल का व्यूअर को अस्सलाम वालेकुम इधर देख इधर मुंह करके अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम आख व्यूअर सारे चैनल को सब सब्सक्राइब करो। इधर मुंह करके सारे चैनल को सब्सक्राइब करो। असा जुलते पे ट्रैक्टर फंसा खड़े ट्राली टिब्बे ते लकड़ी लड़ी वधी जुल के तो दिखाने सारी वीडियो के नाल जुड़े रहो। व्यूअर दे ट्रैक्टर फंसा खड़े लकड़ी खड़ा जला जाए टिब्बे ते फंस गए। पिछा दी पे वाला टिब्बा ही फंस गया लकड़ी तक कोने चले जा। ऐसा ट्रैक्टर का नाम लगा पहली बार तो काट शक सटेंदे पहनते काट के वाला कटते पहन सब लिखने काट पैरों तले सटेंदे पहन काट गिन बात निकल वैसी उम्मीद है। व्यूअर दोनों राम राम नाल करते खड़े निकल आती काट शक सटी खड़े। फैमिली व्यूअर पहले इतने चढ़े रह गया नहीं चढ़ी हूँ वाला ईडो वाला ही आंदन ईडो वाला आके इवें ते ये सड़क पे वाला ईडो वाला वैसे तोड़ उड़े इवें थोड़ी सी हूँ आंदी भी ईडो आराम ना। व्यूअर हूँ आ गई हूँ चढ़ वैसी हूँ व्यूअर चढ़ गए शुक्र ते अल्हम्दुलिल्लाह हूँ चढ़ गए। फैमिली व्यूअर गड्डी उस निकल आई है तो हूँ अस घर जुलते पे तो उतो वाला लकड़ी लड़ेंदी पी धुप निकल आई है फुल। हूँ मैं घर आ गया थे एक कुत्ता सर थकता बैठा एक छां ते बाद गिनो एक खोल के तेना टूलिया नाल बदने बदने ना बाद गिनो एक भी थी खड़ी है तो मैं काम करने रह गया माल को टोका भी खतना है देते पे देदा खड़े हूँ पता है आकड़े टोका करते सी डे भी खड़न थे आज दी व्यूअर्स देते पे डे भी लावण ते खड़े थोड़ा थोड़ा बलदा खड़े चमकदा खड़े साड़ी सर के चाहते ते आज दी वीडियो का पाए करने इतना ही एंड उम्मीद है कि थोड़ा सारी वीडियो चंगी लगी। अगर चंगी लगी है सारे चैनल मलिक जमशेद व्लॉग्स को प्लीज़ सब्सक्राइब लाइक लाजमी किया करो। व्यूअर्स डेली वीडियो बनाने व्यूज़ को वीडियो को फुल वॉच किया करो मेहरबानी हो से व्यूअर्स वाली बोला मिलते हैं इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो। बाय बाय।